ओके दोस्तों, आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से घरों में बीम की ढलाई कैसे की जाती है इसके बारे में बताएंगे। ये देखिए ढलाई का काम चालू है। ये हमारा छोटा कल्लू मिस्त्री है, ये हमारे ठेकेदार हैं। ये कितने का मसाला है ठेकेदार? एक दो का मसाला। अच्छा, बीम में एक ही दो का मसाला अच्छा होता है ना। ये बरकल ला रहे हैं, ये देखिए मटेरियल डाल दिए। देख रहे हैं दोस्तों कैसे ये पूरे बीम की ढलाई आज होगी। ये देखिए मिस्त्री लोग प्लेट बांध रहे हैं। ये रिंग 8 mm की सरिया, ये छोटा सा तार इसमें बांधते हैं इसको टाइट करने के लिए। ये देखिए कितने का मसाला है ये? कितने का मसाला है ये? 1-2 का। चला साइड में। ये जो भी लेबर है इनको आप ध्यान से देखिए और कोशिश ये करिएगा कि गलती से भी इनको काम में ना लगाइएगा। क्यों बोलो भैया? हाँ हाँ। कितने बजे से काम स्टार्ट होता है आपका? हमारा काम सुबह 9 बजे से होता है। 9 बजे कहाँ होता है? आज मैं 10 बजे आया, काम बंद था। आप नहीं, ये लोग काम अच्छे से नहीं करते हैं। और ये है दादा भाई, और ये कौन है साथ में? कल्लू मिस्त्री है ये। अरे कल्लू मिस्त्री का क्या काम चल रहा है? इसका तो और कुछ पता नहीं चल रहा है। तो कैसा आज पटरी लगा रहे हैं क्या भैया आप अभी? अरे फरमा है। अच्छा, फरमा लगा रहे हैं। तो कैसा रहता है आपके ठेकेदार का व्यवहार? बढ़िया व्यवहार रहता है। सैलरी टाइम में मिल जाती है? लगता तो नहीं है जैसा आप बोल रहे हैं उस हिसाब से। और ये ठेकेदार हैं, साथ में मिस्त्री का भी काम करते हैं। ये ठेकेदार हो चल लागे। कैसा चल रहा है ठेकेदार आपका काम? बढ़िया चल रहा है। तो इस टाइम पे कितनी साइड देख रहे हैं आप? अरे हो गए समझ ज्यादा नहीं है, 2-3 है। 2-3 साइड मतलब मैनेज कर रहे हैं। तो ये दोस्तों बताना चाहते हैं कि ये ठेकेदार का जो स्वभाव है एकदम सादगीपूर्ण स्वभाव है इनका। ये कभी भी ये नहीं करते हैं कि हम ठेकेदार हैं तो ये काम नहीं करेंगे, वो काम नहीं करेंगे। पूरी तरह से जो भी काम अवेलेबल रहता है ये करते रहते हैं। नाम है इनका, नाम बताइए आप अपना? गणेश साकेत। और कभी भी अगर आपको काम की ज़रूरत हो तो इनसे संपर्क कर सकते हैं। काम में कोई भी गड़बड़ी नहीं रहती है, खुद रह के काम करवाते हैं पूरी तरह से और पूरी जिम्मेदारी के साथ में। यूट्यूब के माध्यम से नंबर, और यूट्यूब के माध्यम से डिस्क्रिप्शन में इनका नंबर भी हम दे दे रहे हैं। और ठेकेदार के साथ में है उनका एक छोटा सा पार्टनर। क्या नाम है ठेकेदार इसका? बता रहे अपना। प्रदीप यादव। यादव है? अच्छा, रावत है। दादा भाई हैं। कैसे चल रहा है दादा भाई आपका काम इस टाइम पे? हम बताए थे। और ये दादा भाई हैं जो कि हमेशा हाइपर रहते हैं क्योंकि इनको तम्बाकू और राजश्री टाइम पे नहीं मिल पाती है। और अगर राजश्री ना मिले तब इनका हाइपरनेशन और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो ठीक है दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं इस साइड को भी देख सकते हैं और ठेकेदार का काम भी देख सकते हैं। काफ़ी अच्छा काम है। अगर काम की ज़रूरत हो तो आप इनसे बिल्कुल संपर्क कर सकते हैं। और ठेकेदार आप अपना नंबर बताइए एक बार। 9981 9981 बताइए। 89 40 44 89 89 89494043। तो ठेकेदार से बिल्कुल आप काम के लिए संपर्क कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, ऐसे ही ब्लॉग के साथ हम मिलते हैं फिर अगले वीडियो में।